स्टूडेंट्स, मैं डॉक्टर जेडी आप लोगों को फिर से एक बार जेडी केमिस्ट्री क्लास में स्वागत करता हूं। आज मैं आप लोगों के साथ ड्यूअल नेचर ऑफ मैटर को डिस्कस करने जा रहा हूं। और ये जो ड्यूअल नेचर ऑफ मैटर जो टॉपिक है, इसे समझने से पहले मैं आशा करता हूं कि आप लोगों ने मेरा प्रीवियस डिस्कशन देखा हो। उस प्रीवियस डिस्कशन में हम लोगों ने बोर्स मॉडल ऑफ एटॉम का लिमिटेशंस को स्टडी किया था, है ना, कि एटॉम में जो इलेक्ट्रॉन्स रिवॉल्व कर रहा है अराउंड ए फिक्स सर्कुलर पाथ, वो असल में नहीं हो सकता। अगर ऐसा होता तो एटम का एग्जिस्टेंस कुछ दूसरा होता, है ना। वही बात हुआ था ना, जिसके वजह से हम लोग धीरे धीरे करके उसी मॉडल को, बोर्स मॉडल ऑफ एटम को छोड़ के दूसरा और एक मॉडल ऑफ एटम की ओर हम लोग बढ़ रहे हैं। और उसे समझने से पहले, ये नया जो मॉडल हम लोग पढ़ने वाले हैं, उसे समझने से पहले हम लोगों को कुछ टॉपिक्स, कुछ टर्म्स या तो कुछ कॉन्सेप्ट्स हम लोगों को फिर से हम लोगों को जानना पड़ेगा। तो उसी से रिलेटेड आज हम लोग जानने वाले हैं ड्यूअल नेचर ऑफ मैटर। कि मैटर का ड्यूअल नेचर मतलब उसका डबल नेचर, एक नेचर नहीं, सिंगल नेचर नहीं, उसका डबल नेचर। ये डबल नेचर का बात कहां से आता है? जैसे कि हम लोगों ने पहले कुछ डिस्कशन के माध्यम से हम लोगों ने ये स्टडी किया था कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस का ड्यूअल नेचर होता है, जैसे कि उसका पार्टिकल और वेव नेचर भी प्रेजेंट है ना। उसी तरह से मैटर में जो पार्टिकल्स है, कोई भी मैटर, उसमें जो कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल्स रहेगा, उस पार्टिकल्स में क्या ड्यूअल नेचर पाने का संभावना है या नहीं? अगर है तो कैसे? उसे हम लोगों को प्रूफ करना पड़ेगा। उसे प्रूफ करने के लिए हम लोग आज स्टडी करेंगे कुछ नया कॉन्सेप्ट, जिसे लाया गया है एक जेंटलमैन ने, उनका नाम है डी ब्रोगली। ठीक है, तो चलो आज हम लोग उसी टॉपिक के आगे बढ़ते हैं धीरे धीरे। और एक बात मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करता हूं कि जिन लोगों ने मेरा प्रीवियस डिस्कशन नहीं देखा, वो लोग प्लीज उन सब डिस्कशन का देख लीजिएगा। मैंने डिस्कशंस का पूरा प्लेलिस्ट मैंने चैनल में अपलोड कर रखा है, आप लोग देखिएगा। और आज का जो मेरा डिस्कशन बहुत दिनों बाद आ रहा है, मैं मानता हूँ टाइम नहीं मिलता, इसीलिए मैं आज जैसे भी करके मैं सोचा कि बहुत दिन गैप हो गया, आज एक डिस्कशन कर लेते हैं। ठीक है, आप लोगों को अगर समझ में नहीं आ रहा है, अगर कुछ छूट गया है मुझसे, आप लोग प्लीज कमेंट्स करना। ठीक है, तो चलो देखते हैं। तो पहले देखिए, Einstein has suggested that light can behave as well as particle, that is it has dual nature। ये हम लोगों ने ऑलरेडी पढ़ लिया कि light as well as other electromagnetic radiations have dual nature, that is particle as well as wave nature। और पार्टिकल नेचर को हम लोगों ने प्रूफ करने के लिए कुछ एक्सपेरिमेंट्स भी कहा था, जैसे कि आपको आप लोगों का ये फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट वगैरह है ना, ये सब पार्टिकल नेचर ही दर्शाता है ना। और वेव नेचर जैसे कि डिफ्रैक्शन, इंटरफेरेंस, ये सब क्या है आपको वेव नेचर। ये जो पार्टिकल नेचर और वेव नेचर का जो फेनोमेनस, जैसे कि डिफ्रैक्शन, इंटरफेरेंस जो कि वेव नेचर दर्शाता है, और फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट जो कि है आपका पार्टिकल नेचर दर्शाता है, ये हम लोगों ने ऑलरेडी स्टडी कर लिया है। और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस, अगर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस का अगर ड्यूअल नेचर है, तो क्यों ना इलेक्ट्रॉन्स जो कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल्स है एटॉम्स का, उसी में क्या ड्यूअल नेचर आने का पॉसिबिलिटी है या नहीं? यही आज हम लोग धीरे धीरे जानने वाले हैं। ये क्यों जानने वाले हैं? क्योंकि हम लोग आज नया एक मॉडल जो एटम का, ये हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं। वो आज पूरा डिस्कशन में नहीं होगा, लेकिन धीरे धीरे उसके ओर हम बढ़ रहे हैं, क्योंकि ये अगर समझे भी ना हम लोग नए मॉडल को नहीं बढ़ सकते।
या तो समझ नहीं सकेंगे। ठीक है, तो हम लोगों को पहले से पता है कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन का ड्यूअल नेचर है ना। और डी ब्रोगली, जिनका जिक्र मैंने पहले ही कर लिया, कि उन्होंने सजेस्ट किया कि लाइट जैसे एग्जिबिट करता है वेव एंड पार्टिकल नेचर, ठीक उसी तरह से ऑल माइक्रोस्कोपिक मटेरियल्स जैसे कि आपका इलेक्ट्रॉन्स, प्रोटॉन्स, एटॉम्स, मॉलिक्यूल्स एक्सेट्रा ऑल्सो हैव ड्यूअल कैरेक्टर। इनका कहने का मतलब है अगर all electromagnetic radiations have dual nature, why not all microscopic materialistic particles such as electrons, protons, atoms, molecules couldn't have dual nature? It should have, है ना। उनका यही कहना है, अगर उनका हो सकता है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन का अगर डुअल नेचर हो सकता है तो क्यों ना इनका भी हो सकता है, इलेक्ट्रॉन्स, प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन्स का, है ना। अच्छा, they behave as particle as well as wave nature। इनका कहना है कि ये सब जो पार्टिकल्स है, इलेक्ट्रॉन्स, प्रोटॉन्स, न्यूट्रॉन्स, एटॉम्स, मॉलिक्यूल्स, इनका भी ड्यूअल नेचर है। ये पार्टिकल एज वेल एज वेव नेचर का फेनोमेनन एग्जिबिट कर सकते हैं। दिस मीन्स दैट इलेक्ट्रॉन्स व्हिच हैज बीन रिगार्डेड एज अ पार्टिकल, जो इलेक्ट्रॉन को हम लोगों ने ऑलरेडी पार्टिकल समझ के स्टडी कर रहे हैं या तो सोच रहे हैं कि इलेक्ट्रॉन इज ए सिंपली ए माइक्रोस्कोपिक पार्टिकल, इट हैज पार्टिकल लाइक कैरेक्टर। ही हैज सजेस्टेड दैट इट आल्सो हैज वेव लाइक कैरेक्टर। ये वेव लाइक कैरेक्टर को समझाने के लिए इन्होंने कुछ इक्वेशन लेके आया, समझ में आ रहे है ना। इन्होंने एक रिलेशन लाया जिसका नाम है डी ब्रोगली इक्वेशन, और उसी इक्वेशन को आज हम लोग डिराइव करने वाले। ठीक है, चलो देखते हैं वो इक्वेशन कैसे हम लोग डिराइव करते हैं। उसके लिए हम लोग पहले जानना जरूरी है कि अकॉर्डिंग टू प्लैंक, फोटोन ऑफ लाइट हैविंग एनर्जी E is associated with a wave of frequency nu as what? E equal to h nu। समझ में आ रहा है, ये हम लोगों को पता है ऑलरेडी, क्योंकि एज पर प्लैंक्स थ्योरी ये हम लोगों ने ऑलरेडी पढ़ लिया है कि एज पर प्लैंक्स थ्योरी E equal to h nu, h nu is what? h nu is quantum of energy, ये हम लोगों ने ऑलरेडी पढ़ लिया है ना। और अकॉर्डिंग टू आइंस्टाइन, मास एंड एनर्जी आर रिलेटेड एज व्हाट? E equal to mc स्क्वायर। सी दिस वन, है ना। तो यहां से हम लोगों को एक एनर्जी का एक्सप्रेशन मिला, और हम लोगों को पहला वाला से एक एनर्जी का एक्सप्रेशन मिला, और नेक्स्ट जो पोर्शन है यहां से भी हम लोगों को एक एनर्जी का एक्सप्रेशन मिला, है ना। तो इफ वी इक्वेट these two equation, what will we get? We'll get what? h nu equal to mc square, है ना, क्योंकि पहला वाला इक्वेशन भी एनर्जी से ही रिलेटेड है, that we have already studied from Planck's quantum theory of electromagnetic radiation, है ना। और we know already that Einstein's mass energy relationship is given by E equal to mc square, therefore h nu equal to mc square, therefore we can write it as hc by lambda equal to mc square। why? because nu equal to c by lambda, it is equal to mc square। क्लियर, समझ में आ रहा है आप लोग। तो अल्टीमेटली इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं? लैम्डा इक्वल टू h by mc, लैम्डा इक्वल टू h by mc हम लोग लिख सकते हैं, है कि नहीं। आप लोग एक चीज नोट कीजिएगा कि हम लोगों ने यहाँ पे ये जो c जो टर्म यूज किया है, ये टर्म जो c है ये एक्चुअली क्या दर्शाता है? वेलोसिटी ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन और लाइट। तो माइक्रोस्कोपिक पार्टिकल्स के लिए तो ये c नहीं हो सकता, it should be replaced by what? Small v, that is velocity, isn't it? The c was the velocity of light or electromagnetic radiation, that is equal to 3 into 10 to the power 8 meter per second, है ना। लेकिन हम लोग
यहाँ पे अगर सी को हटा के रिप्लेस करके हम लोग अगर भी यहाँ पे रख देंगे, इट विल टेक द इक्वेशन एज द फॉर्म लैम्डा इक्वल टू एच बाई एम भी। समझ में आ रहा है आप लोगों को, है ना? सो दिस इक्वेशन इज व्हाट इज एक्चुअली योर de Broglie equation. So this is how de Broglie equation has been derived. तो यहां पे देखिए, अगर ये सिंपल हो गया, this wavelength lambda is associated with what microscopic particle, what lambda, sorry, any microscopic particle such as electrons, it may be protons, it may be. तो यहाँ पे हम लोग प्योरली डिस्कस कर रहे हैं रिगार्डिंग इलेक्ट्रॉन्स. So if you consider the velocity of an electron moving around the nucleus, then de Broglie equation takes the form as h by mv. इसके लिए हम लोगों ने यहाँ पे ये लिखा है कि on substituting the mass of the particle m and its velocity v in place of velocity of light c, the equation can also be applied to material particles. जैसे कि यहाँ पे ये तो ये इक्वेशन आया if you consider it as electromagnetic radiation or light. So if we replace that c by v for all microscopic particle, it will take the equation in the form like that. That means what? This h and this h is a constant, है ना? अगर h constant है, then it will take the form as lambda equal to h by p. This p is what? Momentum. Momentum है ना? Clear? समझ में आ रहा है? This h is your momentum. That means what? This lambda is inversely proportional to the momentum. That means all microscopic particles, whichever it may be, if they are in motion, their wavelength is inversely proportional to their momentum. समझ में आ रहा है? That means all microscopic particles are associated to the wavelength also, associated with their term wavelength also, in addition to their particle nature also. If it is associated with the term wavelength, that means what? It has wave-like character present in them. समझ में आ रहा है आप लोगों को? de Broglie का यही कहना है कि जो माइक्रोस्कोपिक पार्टिकल्स है, इलेक्ट्रॉन्स हो या प्रोटॉन्स हो या एटम्स हो, मॉलिक्यूल्स हो, इनमें ये जो इक्वेशन है लैम्डा इक्वल टू एच बाई पी और लैम्डा इक्वल टू एच बाई एम बी, हाँ, इनमें आपका वेवलेंथ का जिक्र हो रहा है. अगर वेवलेंथ का जिक्र हो रहा है, इसमें मतलब इनमें वेव का कैरेक्टरिस्टिक्स है या तो वेव नेचर है. अगर वेव नेचर है तो ये क्या हुआ? ड्यूअल नेचर हो गया, क्योंकि इनमें तो पहले से पार्टिकल नेचर था. दैट मीन्स सच माइक्रोस्कोपिक पार्टिकल्स, दैट इज इलेक्ट्रॉन्स, ऑल्सो हैव ड्यूअल नेचर. समझ में आ रहा है आप लोगों को, है ना? क्लियर यहां तक? तो de Broglie इक्वेशन का एक्चुअल फॉर्म क्या है फॉर इलेक्ट्रॉन्स? फॉर इलेक्ट्रॉन्स इट इज lambda equal to h by mv, not h by mc. For light it is equal to h by mc. But if we replace the term c by v, it takes the form lambda equal to h by mv, not h by mc. क्लियर? समझ में आ रहा है आप लोगों को? एटलीस्ट हम लोगों को ये तो पता चला कि इलेक्ट्रॉन्स में भी ड्यूअल नेचर रहने का संभावना है, दैट इज पार्टिकल एंड वेव नेचर. लेकिन अगर संभावना है, उसको हम लोग जस्टिफाई कैसे करेंगे? किस तरह से जस्टिफाई करेंगे? क्या एक्सपेरिमेंटल एविडेंसेस है हम लोगों के पास, ताकि हम लोग इलेक्ट्रॉन्स जो हम लोग इस चैप्टर में शुरुआत से स्टडी कर रहे हैं, इनमें वेव लाइक कैरेक्टर इन एडिशन टू पार्टिकल नेचर अगर है तो कैसे है? तो इसको जस्टिफाई करने के लिए हम लोगों ने कुछ एक्सपेरिमेंट्स का जिक्र किया. जैसे कि पार्टिकल नेचर के लिए हम लोगों ने
देखा कि इलेक्ट्रॉन्स एग्जिबिट द कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ पार्टिकल्स, दे हैव डेफिनिट मास, एनर्जी, मोमेंटम एंड चार्ज, इनका तो है ही ये सब। एन इलेक्ट्रॉन स्ट्राइक्स जिंक सल्फाइड स्क्रीन, इट प्रोड्यूसेस स्पॉट ऑफ लाइट नोन एज सिंटिलेशन। मतलब हम लोगों ने पहले ही कुछ एक्सपेरिमेंट्स में देखा था कि कैथोड रे एक्सपेरिमेंट में, डिस्चार्ज ट्यूब एक्सपेरिमेंट में, वहां पे जिंक सल्फाइड स्क्रीन से हम लोगों ने कोट करके रखा था। वो कोटिंग क्यों किया था? ताकि वहां पे कुछ पार्टिकल्स अगर स्ट्राइक करे तो वहां पे वो स्ट्राइकिंग एरिया में ग्लो होना चाहिए। वो फ्लोरोसेंट स्क्रीन था ताकि वहां पे ग्लो होना चाहिए। अगर असल में क्या हुआ, वहां पे ग्लो ही हुआ। इसका मतलब क्या है? those particles which are later on called to be as electrons also has particle character। अगर पार्टिकल नेचर अगर नहीं होता तो वहां पे सिंटिलेशन नहीं होता। सिंटिलेशन मतलब स्ट्राइकिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन्स या स्ट्राइकिंग ऑफ माइक्रोस्कोपिक पार्टिकल्स ऑन अ पर्टिकुलर area which glows later on is called as what? Scintillation। समझ में आ रहा है आप लोगों को? तो ये सिंटिलेशन रहने का वजह से ही इलेक्ट्रॉन्स में पार्टिकल नेचर का मौजूदगी को दर्शाता है। समझ में आ रहा है आप लोगों को? अच्छा, अभी चलते हैं हम वेव नेचर की ओर। वेव नेचर कैसे हम लोग जस्टिफाई करेंगे प्रेजेंस, वेव नेचर का प्रेजेंस इलेक्ट्रॉन्स में। डेविसन एंड जर्मार दो साइंटिस्ट थे, subjected a stream of electrons emitted from the tungsten filament। टंगस्टन एक एलिमेंट है, उस एलिमेंट का एक फिलामेंट प्रोड्यूस किया था या तो उनके पास था, ठीक है। टू द इन्फ्लुएंस ऑफ स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रिक फील्ड एंड व्हेन मेड टू स्ट्राइक द निकल क्रिस्टल्स, कॉन्सेंट्रिक डार्क एंड ब्राइट रिंग्स वर फॉर्म्ड ऑन द स्किन। मतलब स्ट्रीम ऑफ इलेक्ट्रॉन टंगस्टन फिलामेंट से कहां पे भेजा गया? तो एक फील्ड में, वो फील्ड क्या था? इलेक्ट्रिक फील्ड। इलेक्ट्रिक फील्ड से होकर पास किया गया, ठीक है। दोस इलेक्ट्रॉन्स फ्रॉम टंगस्टन फिलामेंट्स आर अलाउड टू पास थ्रू इलेक्ट्रिक फील्ड एंड मेड टू स्ट्राइक ऑन द निकल क्रिस्टल्स, एंड इट हैज बीन फाउंड दैट concentric circles were formed, concentric rings were formed। concentric rings मतलब ऐसा rings formation होता है। these rings were called as what? diffraction ring, and this phenomenon is known as diffraction। समझ में आ रहा है आप लोगों को? ये टंगस्टन फिलामेंट से इलेक्ट्रॉन्स को एमिट कराया गया और उसको इलेक्ट्रिक फील्ड से पास कराया गया। लास्टली उसे निकल क्रिस्टल में स्ट्राइक कराने के बाद कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स का हम लोगों को कुछ सिनारियो देखने को मिला, और वो कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स दिखाता है क्या? वेव लाइक कैरेक्टर, और उसे हम लोग डिफ्रैक्शन पैटर्न भी कहते हैं, डिफ्रैक्शन भी कहते हैं। दिस डिफ्रैक्शन पैटर्न of electrons by crystals was similar to that of X-rays। क्यों वेव लाइक कैरेक्टर्स वहां पे शो हो रहे हैं? क्योंकि एक्सरे, जब एक्सरेज का जो फेनोमेनन है वहां पे भी ऐसा ही कुछ फेनोमेनन देखा गया था, और जबकि एक्सरे में वेव कैरेक्टर है तो इट इज क्वाइट नेचुरल दोज डिफ्रैक्शन पैटर्न्स आल्सो हैव वेव लाइक कैरेक्टर। Therefore, electrons must also have wave-like character associated with them। समझ में आ रहा है ना? क्योंकि डेविसन एंड जर्मन ने वो टंगस्टन फिलामेंट से ही तो इलेक्ट्रॉन्स निकाला, और हम इस यहाँ पे हम लोग किसका जिक्र कर रहे हैं? इलेक्ट्रॉन्स का जिक्र कर रहे हैं। इलेक्ट्रॉन्स का वेव नेचर को एस्टेब्लिश करने की कोशिश कर रहे हैं। टंगस्टन फिलामेंट से इलेक्ट्रॉन्स को ही निकाल के हम लोग क्या किया? इलेक्ट्रिक फील्ड से होकर निकल क्रिस्टल्स में पास कराए, तब जाके हम लोगों को कुछ कॉन्सेंट्रिक रिंग्स मिला, और वो कॉन्सेंट्रिक रिंग्स को हम लोग क्या कहते हैं? डिफ्रैक्शन कहते हैं। और एक्सरे में भी क्या देखा गया? ऐसा डिफ्रैक्शन का मौजूदी रहता है या तो प्रेजेंस रहता है, और अगर
एक्सरे में वेव कैरेक्टर पहले एस्टेब्लिश्ड है, तो व्हाई नॉट दोज डिफ्रैक्शन पैटर्न्स और दोज concentric rings found after striking on the nickel crystals should also have wave-like characters. That means electrons also have wave-like characters. समझ में आ रहा है आप लोगों को? सिमिलरली देखिए, ये हो गया एक्सरे का, ये हो गया आपका इलेक्ट्रॉन्स का। अगर एक्सरे में अगर वेव लाइक कैरेक्टर्स है, व्हाई नॉट दिस कॉन्सेंट्रिक रिंग्स प्रोड्यूस्ड बाय डेविसन एंड जर्मर एक्सपेरिमेंट हैव वेव लाइक कैरेक्टर? तो क्वाइट नेचुरल इलेक्ट्रॉन शुड आल्सो हैव वेव लाइक कैरेक्टर। समझ में आ रहा है? नेक्स्ट देखिए, थॉमसन, जीपी थॉमसन परफॉर्म्ड एक्सपेरिमेंट सिमिलरली विद गोल्ड फॉयल एंड ऑब्जर्व डिफ्रैक्शन पैटर्न एज बिफोर। इन्होंने भी, थॉमसन, जीपी थॉमसन और एक जेंटलमैन थे, उन्होंने भी ऐसा ही कुछ सिमिलर एक्सपेरिमेंट किया गोल्ड फॉयल से लेकर। उन्हें भी ऐसा डिफ्रैक्शन पैटर्न कुछ मिला। किसका मिला? इलेक्ट्रॉन्स का। और वहीं से ये कंफर्म हो गया कि इलेक्ट्रॉन का भी वेव नेचर है। समझ में आ रहा है आप लोगों को? इलेक्ट्रॉन का भी आपका वेव नेचर है। तो पहले क्या हुआ कि इलेक्ट्रॉन्स में वेव होने का संभावना ये किसने एस्टेब्लिश किया? डी ब्रोगली ने। वेदर इलेक्ट्रॉन्स हैव वेव लाइक कैरेक्टर और नॉट, इट हैज बीन preliminary investigated by whom? De Broglie. He said that all electrons having, or all macroscopic particles, whether it may be electrons, protons, anything it may be, if they are in motion, they are associated with some sorts of wavelength. If they are associated with some sorts of wavelength, no doubt they should have wave-like character. In order to establish the wave-like character in addition to particle-like character, it has been justified by the experiments that we have discussed today. For establishing the particle-like character purely for electrons, we have already studied a phenomenon, that is cathode ray experiment or anode ray experiment, where scintillation has been produced on striking of electrons on the zinc sulfide screen. This is the particle nature character of electrons. Similarly, the wave nature character of electrons have been studied by the production or diffraction pattern of electrons. Since X-rays also produces diffraction patterns and X-rays have wave-like character, so why not the diffraction patterns produced by the electrons also have wave-like character? It should have. So ultimately electrons are also having wave-like character, and finally it has been confirmed that electrons have dual character, that is particle and wave-like character. तो यहां से हम लोगों को एटलीस्ट ये पता चल रहा है कि मैटर में ड्यूअल नेचर का प्रेजेंस है। और मोस्ट इंपॉर्टेंटली सबएटॉमिक पार्टिकल जो इलेक्ट्रॉन, which are the most important constituent of matter, also have dual character, that is particle as well as wave nature. ठीक है, तो मैं आशा करता हूं कि आप लोगों को आज का डिस्कशन समझ में आया। जिन लोगों को समझ में नहीं आ रहा है वो प्लीज कमेंट्स करना, ताकि मैं आप लोगों को सुटेबल रिप्लाई दे सकूं। अगर समझ में आ रहा है ये डिस्कशन देखने के बाद, इसे एक लाइक करना और जितना हो सके अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करना। ठीक है, और मैं लास्टली आप लोगों को धन्यवाद कहना चाहता हूं फॉर योर पेशेंस टू वॉच दिस डिस्कशन टिल द एंड। होप टू मीट यू इन द नेक्स्ट डिस्कशन।